राहुल शाह सोलापुर से हूँ। मेरे को नोइंग का प्रॉब्लम था, 2 महीने पहले ऑपरेशन हुआ, अभी ठीक हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी। आप बताइए इनको क्या क्या प्रॉब्लम रहती थी? वो जो रात में सोते थे ना, तो उनका सांस 1-1.5 मिनट के लिए अटक जाता था, तो उनको नींद पूरी नहीं होती थी। फिर शोलापुर में दिखाया तो शोलापुर के डॉक्टर ने आपका अग्रवाल डॉक्टर का रेफरेंस दिया। हाँ रेफरेंस दिया, तो हम यहाँ पे मई में आए और ऑपरेट किया। तो अभी कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, उनका नींद भी पूरा होता है। और अभी झटके आते नहीं आते? झटके बिल्कुल नहीं आते। और खराटे? खराटे तो बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं आते। आप पूरा भी शांति बंद से हो सो गया। पा रही हैं? हम भी शांति से सो रहे और हैं। उठने पे फ्रेशनेस रहती है? हाँ, प्रश्न